नहमदली रसोल कर करीम अम्माबाद अब्दुल्ल्या बिन उमर रज़ील्त कॉलसमत तो रसोल सल वसम यकोल अब्दुल्ल उमर रज़ी तुम बयान करते हैं रसोल्लम ने फ़रमाया इन तैयार का सलासत नफ़ा काना कबिला का तीन लोग थे पहली उमतों में वो सफ़र पर निकले हता आ वाहमबी तो फ़दा खलू हो रात गुजारने के लिए उन्होंने ग़ार तलाश की उस गार के अंदर दाखिल हो गए फ़न हैदरत सखरा तुम मिन मिनल जबली तो अचानक गार गार चूंकि पहाड़ में थी तो पहाड़ से एक पत्थर बड़ा पत्थर जो है वो लटखड़ाया और गार के मुंह पर आ गया जिसकी वजह से फसदत अल हमलार गार उन पर बंद हो गई फ़काल उन्होंने कहा न हो ला यून झी को मिन हाज हिस्सा मिन हाज हिस्सरा अब हम इस चटान को यहाँ से हटा नहीं सकते ना हम हटा सकते हैं जब हटा नहीं सकते तो हम नजात नहीं पा सकते हम तो इस गार में रहेंगे और ये गार ग़ारी हमारी जो है वो कबर बन जाएगी इसलिए उन्होंने कहा इल्ला कहातदाल ही आमाली को तुम ऐसे करो कि अपने जो नेक आमाल हैं उनका वास्ता देकर अल्लाह ताला से दुआ करो कला रुम बिन हम उनमें से पहले आदमी ने कहा अल्ला एल्ला कानी अबावानी शेख़ानी कबीरानी मेरे बुड़े वाले थे तो वकुन तो अला वकुंत लाला उगी को कबला हुमा मैं ये करता था कि अपने वालदे के लिए दूध पहले दोता था कबल इसके अहलम वाला माल अपने घर वालों को पिलाऊँ या अपने खादमों को पिलाऊँ तो बीवी बच्चे और ख़ादमों से पहले मैं अपने वाले को दूध पिलाया करता था फना आबी शजर शुमन एक दिन मैं दरख्तों की तलाश में दूर निकल गया फ़लम उर्ह अली हत्ता नामा जब आ, मैं वापस आया तो मेरे वालदे जो हैं वो सो चुके थे फलब तो लहुमा गबू का हुम फवा तो हमा ना इमैनी मैंने अपने वालदे के लिए दूध धोया जब मैं उनके पास लेकर आया तो वो सोए हुए थे फ़करश तो अन ऊकीदा हुमा मैंने नापसंद समझा कि मैं उनको जगाऊँ बेदार करूँ व अन अगबी का कबला हमा अहलम वाला माल और ना ही मैंने ये मुनासब समझा कि अपने वालदन से पहले अपने बीबी बच्चों को दूध पिलाऊँ या अपने खादमों को दूध पिलाऊँ तो मैं वहाँ पर ठहरा रहा वल अला यदी प्याला मेरे हाथ के अंदर था अनताज़िर इसती का जहुमा और मैं इंतज़ार करता रहा हती बार्फर हती के फ़जर हो गई बस सभी या तो या तज़ा गौउना इन ददमी मेरे बच्चे मेरे पास जो है वो रोते रहे लेकिन मैं आ, मैंने अपने बच्चों को दूध पिलाना जो है वो मुनासब नहीं समझा बल्कि इंतज़ार किया ताकि मेरे वालदे जो हैं वो बेदार हो जाएँ मेरे वालदे जब बेदार हुए तब मैंने जाकर वो दूध जो है अपने वालदेन को पिलाया तो अल्लाम इनकन तो फ़ालतली का तगा वजह का फफर राजा अनना मान नफ़ी ही बिन हज सखरती तो अगर ये अमल मैंने खाली सतन तेरे नज़ा के लिए किया था अगर ये अमल तुझे पसंद है तो ए इस पत्थर को यहाँ से हटा दे फ़न फजरत शन फजरत शईन यस्तती ओन अलखरूज अमिन हो वह पत्थर वहाँ से हट तो गया लेकिन वो अब भी वहाँ से निकल नहीं सकते थे तो पहले आदमी ने दुआ ये की कि अल्लाह मेरे बुड़े वाले थे मैं उनको पहले दूध पिलाता था आ, लेकिन एक दिन दरख्तों की तलाश में दूर निकल गया जब वापस आया मेरे बूढ़े बूढ़े वालदे सो चुके थे अब मैंने दूध धोया उनके पास ले आया पास खड़ा रहा बच्चे जो है वो कदमों में रोते रहे लेकिन मैंने बच्चों को दूध नहीं दिया अपने वालद का इंतज़ार किया तो वालदे का मैंने इंतज़ार किया जब मेरे वाले उठे तब मैंने वालदे को दूध पिलाया और उसके बाद अपने बीवी बच्चों को जो है वो दूध पिलाया तो ये अमल अल्ला मैंने खालिसतन तेरी रज़ा के लिए किया था तो दूसरे ने कहा कॉल आखिर दूसरे ने कहा कहाना हु कानत ली इबना तो अम्म अल्ला मेरी एक चचा की बेटी थी कानत अहबन नासी मुझे लोगों में सबसे ज़्यादा महबूब थी फ़ारत तो हा, हा मैंने उस पर जो है वो अपना इरादा किया अपनी ख़्वाहिश का फमतन आतमी उसने मेरी ख़्वािश को रद्द कर दिया हत्यात बिहानतमिन कह साली आ गई कह साली ने जब उसको जकड़ा तो फ़जात नहीं वो मेरे पास आ गई फ़ा आती तो हा आशरीन वम दिनारन मैंने एक सौ बीस दिनार देने का वादा किया इस बात पर कि अला तुख्ली बेनी वबैना नफसीहा कि वो मेरे साथ जो है वो अलीदा आलहदगी में जाएगी तो वो वो मान गई तो हती इज़ा कदर तो अल ही हाँ कि जब मैं उस पर क़दर हो गया क़ालत इत तक उसने कहा अल्लाह से डर तो दूसरे ने कहा अल्लाह मेरे एक चचा की बेटी थी मैं उससे बड़ी मोहब्बत करता था मैंने बदकारी की दावत दी उसने इनकार कर दिया हती कि कहत साली आ गई कहत से मजबूर होकर वह मेरे पास आई और मैंने उससे कहा कि मैं एक सौ बीस दिना दूँगा इस शरत पर कि तुम मेरे साथी इख्तियार करेगी तो वो मजबूर थी वो इस बात पर कायल हो गई मान गई लेकिन जब मैं उसके पास गया उसने कहा किल्ला अल्लाह से डर जा एला जैसे ही उसने यह जुमला बोला ना इता किल्ला तो अल्लाह में डर गया मैंने उसको छोड़ दिया हती कि मैंने वो जो दिनार दिए थे वो भी छोड़ दिए मैंने उसको भी छोड़ दिया फात ही तो हाशरीन तो हा वमियाती दिनारन जो मैंने उसे एक सौ बीस दिनार दिए थे ना अल्ला मैंने वो भी छोड़ दिए व तरक् तो ज़हब दी आता ही तो हाँ जो सोना दिया था मैंने उसको zhali, वो भी छोड़ दिया अल्लात ज़ाल ज़ालक वजह ही का फफरुजाना माँ नफ़ी ही फ़न फ़जरत सखरात ग़ैर हमलाखुरुजाम तो वह चटान अल्लाह को उसका यह अमल बहुत पसंद आया और तो उसने कहा अगर ये पसंद है तो इस चटान को हटा दे तो अल्लाह को यह अमल पसंद आया अल्लाह ने उस चटान को वहाँ से हटा दिया थोड़ा सा और लेकिन अभी भी वो वहाँ से निकल नहीं सकते थे अब तीसरे की बारी आई उसने कहा मस अजर तो अजर उजरा वह आते ही तो हम अजरा हम गैरा राज वाहिन तरा कल वज़ाबा अः मेरे यहाँ मजदूर होते थे मैं मज़दूरों को उजरत पर रखता था मैंने उनको मजदूरी दे देता था लेकिन एक मज़दूर उसने अपनी मजदूरी नहीं ली और वो वहाँ से चला गया मैंने क्या किया कि उसकी मजदूरी ली मैंने उसका कारोबार करना शुरू कर दिया हती कसरत मिनवाल हती कि उसके अंदर बरकत हुई बहुत सारा माल हो गया फ़जा अनिबादीन एक ज़माना गुजरा ज़माना गुजरने के बाद वो मजदूर मेरे पास आया उसने कहा याबल अल्लाह के बंदे अदा एलया अजरी मेरी मजदूरी मुझे वापस कर दे मैंने मजदूरी तो इससे नहीं ली थी तो मैंने उसे कहा कोल तो मा तारा मिन अजरी का मिनल इबरी वाल बकराना मबल रकीक उसने कहा ये जो तू माल देख रहा है ना ये गुलाम है ऊँट है गाय है बकरी ये सारी तेरी मजदूरी है मैंने तेरी मजदूरी कारोबार पर लगा दी थी अल्लाह ने बरकत डाल दी और ये सारा उसी का नतीजा है उसने कहा अल्लाह के बंदे क्या या याबल्ला तस्ताज़ी वो भी क्या तू मेरे साथ मजाक कर रहा है तो मैंने कहा नहीं मैं मजाक नहीं कर रहा अस्ताजी ओ बिका मैं तेरे साथ मजाक नहीं कर रहा तो उसने क्या किया उसने वो सारा माल लिफा खा था हुकुल्ला सारा ही ले लिया फलम फ़लमयत रुक मनोशैया कुछ भी नहीं छोड़ा सारे का सारा माल ले लिया और वो चला गया अल्लाहन कन तो फायल विका फाना नफी ही फ़न फ़जरा सखरात फ़खरा जो यमशोना तो उसने कहा मैंने ये अमल ख़ाल सदन तेरी रजा के लिए किया है अगर ये अमल तुझे पसंद है तो ये चटान वहाँ से हटा दे चटान वहाँ से हट गई और वह लोग बाहर निकल आए इस हदीस के अंदर हमारे लिए बड़े असाक हैं पहला जो बंदा था वालदैन की खिदमत उसका ये अजर ये काम अल्लाह को बड़ा पसंद आया हमारे यहाँ क्या होता है कि उसने वालदे को तरजीह दी थी औलाद पर औद का बाद में सोचता था पहले वालदेन का सोचता था हमारे यहाँ यह होता है कि हम औलाद का पहले सोचते हैं और वालदे की परवाह भी नहीं होती औलाद उला, को सारी सहूलतें दे दी और वालदे की दुआई वाले की जो जरूरी ज़रूरियात हैं उनकी वो भी पूरी नहीं कर पाते उनका ख्याल भी नहीं हम रखते तो ये अमल नहाय ही नामुनासब अमल है सही अमल नहीं है कि हम वाले को तरजीह ना दें वालदन को पीछे रखें और औलाद को बहुत ज़्यादा तरजीह दें उस आदमी की नेकी ये थी कि वालदेन को उसने तरजीह दी पहले वालदे का ख़्याल रखता था और बाद में अपनी औलाद का रखता था तो ये अमल अल्लाह को उसका बड़ा पसंद आया दूसरा वो बदकारी करने लगा था लेकिन आगे से आवाज़ आई तक अल्लाह से डर जा अल्लाह से डर गया तो अल्लाह को उसका यह अमल बड़ा पसंद आया कि एक इंसान गुनाह कर सकता है सारे इसबाब मौजूद हैं उसके पास कोई भी गुनाह है चोरी है डाका है किसी को कत्ल करना है कोई भी गुनाह किसी भी गुनाह का इंसान को मुकम्मल इख्तियार है सारे इसबाब मौजूद हैं वो कर भी सकता है कोई रकावट नहीं है इल्ला ये कि इता अ व अल्लाह से डक जाए अगर अल्लाह के डर से इंसान गुनाह छोड़ दे तो ये एक अजीम निकी बन जाती है जो अल्लाह को बड़ी पसंद है आप देखें ना चादर चार दिगारी है इंसान को कोई देख भी नहीं रहा इंसान गुनाह भी कर सकता है असबाब भी मौजूद हैं लेकिन वो करता नहीं है अरादा भी उसका था करने का लेकिन सिर्फ इसलिए छोड़ा कि इतना अल्लाह अल्लाह का डर था तो ये पसंदीदा अमल है तीसरा इंसान मज़दूर रखता है तो इंसान उनको उनकी उजरत वापस दे अगर किसी लिहाज से को मज़दूर बगैर उजरत लिया चला गया है किसी वजह से तो अगर वह वापस आए तो उसको उसकी उजरत पूरी दे अब देखें ना वो आदमी उसको उसकी उसके वो जो मखसूस पैसे थे उजरत के वो भी दे सकता था लेकिन चूँकि ना उसने वो पैसे कारोबार पर लगा दिए बरकत आ गई उसने वो सारा माल ही दे दिया उसको तो अल्लाह को ये अमल बड़ा पसंद आया मज़दूरों के साथ अपने माताहतों के साथ अच्छा सलूक करना ये पसंदीदा अमल है तो ये तीन नकियाँ उन्होंने कें्ला को ये नकियाँ बड़ी पसंद आईं तो इसमें हमारे लिए भी एक नसीहत है कि हमारी ज़िंदगी में भी अल्लाह ना करे ऐसा को वाक़ हो जाए तो हमारे पास भी ऐसी नेकियां होनी चाहिए जो खाली सतन हमने अल्लाह के रज़ा के लिए की है ताकि अगर अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे ज़रूरत पड़ जाए तो हम उन नेकियों का वास्ता देकर अल्लाह इज़्ज़त से दुआ कर सकते हैं दावन रब्बिल आलमीन